भारतीय जवान ट्रेन में ड्रैगन फ्रूट खा रही होती है। तभी एक ड्रैगन फ्रूट फिसलकर रेगिस्तान में गिर जाता है। धीरे धीरे मिट्टी उसे ढक लेती है। कुछ देर बाद वहां एक बंदर आता है। वह पास की जगह से पानी लाकर ड्रैगन फ्रूट पर डाल देता है और थोड़ी नमी मिलने से ड्रैगन फ्रूट का छोटा पौधा निकल आता है। कुछ ही महीनों में वह पौधा धीरे धीरे सुंदर और बड़ा ड्रैगन फ्रूट का पेड़ बन जाता है। बंदर उसी पेड़ के नीचे रहने लगता है। एक दिन एक आदमी आता है और लालच में आकर पेड़ को काट कर ले जाता है। कटे हुए पेड़ को देखकर बंदर फूट फूट कर रोने लगता है। कुछ समय बाद भारतीय जवान छुट्टी में घर लौटती है। वह रेगिस्तान से गुजरते हुए कटे हुए तने पर पानी डाल देती है और उसी जगह से नया ड्रैगन फ्रूट का पौधा निकल आता है। लेकिन फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।